Very good evening, everyone. My name is Shubham Singhania, and I'm your mentor for UGC NET Paper 1, Paper 2 Commerce and Management. So today I'm going to discuss a very, very important topic for our UGC NET students who have started applying for MPhil or PhD. So today's topic is, what are the 5 checklists that you need to keep in mind before taking admission in any institute for MPhil or PhD? So let's get started. So the first important thing that you should check, you should in fact introspect, is know your passion. First of all, it is very important ki aap ye sochein that whether you are inclined towards research actually or you are inclined towards teaching. A lot of students call me and they say ki sir, we are actually passionate towards teaching, but ek regulatory requirement ki wajah se, because of the academic requirement, we have to enroll ourselves into PhD. So let me tell you one very important thing. Yes, the requirement is there, and agar aapko grow karna hai to aapko PhD definitely chahiye, but you always have the option ki pehle aap apne passion ko samjhe, and if you think that you are interested more into teaching, then the best part for you is aapke liye best solution ye hoga, aapke paas aapke liye best alternative ye hoga ki aap sabse pehle teaching mein apne aapko kahin pe enroll kar le, have some experience of teaching, whether it be a private institute ya fir kisi coaching institute mein apne aapko as a faculty enroll kariye, and once you think that you have gained 3-4 years of experience and thoda sa apne research ko bhi jaan liya hai by talking to faculties there, talking to professors there, then you can go for enrolling into a part-time PhD, because a full-time PhD is very, very rigorous, and if you do not have that fire in the belly to go for research, let me tell you, it is going to be very problematic as well as very tiring for you. I speak to a lot of scholars, काफी सारे students से मेरी बात होती है, and they continuously tell me कि sir नहीं हो रहा, it's becoming very boring, बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा, it looks like a depression for some of them. So always know your passion. अगर आपको लगता है कि आप research सच में करना चाहते हैं, then only go for your full time PhD. Else you should take a job first and then you can go for a part time PhD. The second checklist is know your area. Now a lot of students ask me ki sir, humne apne MCOM ya fir MBA mein finance as a major subject liya tha, to should we do a PhD in finance or HR or marketing, whatever the case may be. Now one important thing that you need to understand ki aisi koi bhi requirement nahi hai ki agar aapne apne post graduation mein finance major liya hai to aapko usi subject ke andar PhD karne ki zaruri hai. But what is important is ki jo bhi subject aap choose kar rahe hain, आपको उसके अंदर बिल्कुल थोरो नॉलेज हो, बिकॉज अल्टीमेटली द सब्जेक्ट दैट यू आर गोइंग टू चूज टुडे, द एरिया दैट यू आर गोइंग टू चूज टुडे इज गोइंग टू बी विथ यू थ्रू आउट योर लाइफ. जितने टाइम भी आप उस एकेडमिक करियर में रहने वाले हैं, एज अ फैकल्टी किसी भी कॉलेज में वर्क करने वाले हैं, ऑलवेज द क्वेश्चंस वुड बी आस्क्ड इन द इंटरव्यूज, एंड इन द फ्यूचर व्हेन यू गो फॉर प्रमोशंस, क्वेश्चंस वुड डेफिनेटली टर्न अराउंड इन योर फाइनेंस सब्जेक्ट. सो दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो उसको बिल्कुल अच्छे से पढ़ लीजिए, उसको बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लीजिए. द थर्ड चेकलिस्ट दैट यू शुड डू इज नो योर टॉपिक. नाउ काफी सारे स्टूडेंट्स को ये तो पता होता है कि सर हम फाइनेंस में करना चाहते हैं या फिर हम मार्केटिंग में करना चाहते हैं, बट दे आर नॉट श्योर दैट व्हाट इज द एग्जैक्ट टॉपिक इन मार्केटिंग. आर यू टॉकिंग अबाउट कंज्यूमर मार्केटिंग? आर यू टॉकिंग अबाउट होलसेलर मार्केटिंग? क्या आप लॉजिस्टिक की बात कर रहे हैं? व्हाट एग्जैक्टली यू आर टॉकिंग अबाउट, यू हैव टू बी वेरी क्लियर. सिमिलरली अगर आप फाइनेंस में करना चाहते हैं, सो देयर आर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ फाइनेंस, बी इट बैंकिंग, बी इट कॉर्पोरेट फाइनेंस, बी इट कॉर्पोरेट गवर्नेंस, तो आपको बहुत ही स्पेसिफिकली टॉपिक फाइंड आउट करना पड़ेगा दैट अगर मैं स्टॉक मार्केट में करना चाहता हूं तो इज इट अ म्यूचुअल फंड, इज इट अ आईपीओ, इज इट अ बॉन्ड्स वैल्यूएशन और वट एवर इट बी. सो जितना स्पेसिफिक आप होंगे टॉपिक में, उतना आपके लिए आगे की जर्नी आसान हो जाएगी वंस यू इनरोल फॉर अ पीएचडी. इफ यू आर क्लूलेस एट द टाइम ऑफ ज्वाइनिंग योर पीएचडी एंड यू थिंक कि ज्वाइन करने के बाद मैं एक्सप्लोर कर लूंगा, देन डेफिनेटली इट इज गोइंग टू टेक अप अ लॉट ऑफ टाइम, एंड जो 3 या 4 साल में जो पीएचडी कंप्लीट की जा सकती थी वो कई बार 5 से 6 साल ले लेती है, एंड इट इज वेरी डिप्रेसिंग एंड इट इज वेरी टायरसम. सो ऑलवेज बी क्लियर अबाउट योर टॉपिक. द फोर्थ एंड द इंपॉर्टेंट चेकलिस्ट इज नो योर इंस्टीट्यूट. सो जनरली हमारी टेंडेंसी क्या होती है कि जैसे ही हमें फॉर्म नजर आता है किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप पे या फिर यूनिवर्सिटी पे, तो हम उसे तुरंत फिल करना शुरू कर देते हैं एंड वी स्टार्ट अप्लाइंग फॉर पीएचडी हेयर एंड देयर. बट द इंपॉर्टेंट थिंग इज नो द इंस्टीट्यूट प्रॉपरली. नाउ व्हेन आई टॉक अबाउट नोइंग द इंस्टीट्यूट, क्या मतलब है मेरा इससे, वहां का कल्चर क्या है, कि आपको टीचिंग असाइनमेंट्स मिलते हैं या आप फुल टाइम सिर्फ और सिर्फ रिसर्च करते हैं, व्हाट इज द इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज अवेलेबल देयर,
कौन से सॉफ्टवेयर्स वहां अवेलेबल हैं, क्या वहां पे डेटा सोर्सेज अवेलेबल हैं कि नहीं, इन सारी चीजों के बारे में भी आपको जानकारी लेनी बहुत ज्यादा जरूरी है। बिकॉज लेट अस से टुडे यू ज्वाइन पीएचडी एंड देन यू गॉट टू नो कि वहां पे डेटा सोर्सेज नहीं है, तो आपको बाहर सोर्सेज देखने पड़ेंगे, अपने इंस्टीट्यूट के बाहर सोर्सेज का पता लगाना पड़ेगा जहां से आप डेटा कलेक्शन कर सकते हैं। सेम इज फॉर द सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट इज इन द सेम लीग ऑफ नोइंग योर इंस्टीट्यूट, नो व्हाट इज द लेवल ऑफ रिसर्च पब्लिकेशंस दे आर टॉकिंग टू। काफी ज्यादा अलग अलग इंस्टीट्यूट्स की अलग अलग रिक्वायरमेंट्स होती हैं। सम एक्सपेक्ट यू टू पब्लिश इन यूजीसी केयर लिस्ट, सम रिक्वेस्ट यू टू पब्लिश इन स्कोपस लिस्टेड, कुछ कहते हैं कि एबीडीसी लिस्टिंग में पब्लिशिंग करनी है। सो ऑलवेज नो वेल इन एडवांस की क्या रिक्वायरमेंट्स है वहां की, बिकॉज इफ यू आर नॉट अवेयर अबाउट दिस तो बाद में ज्वाइन करने के बाद आपके लिए बहुत डिफिकल्टी होने वाली है एंड यू विल फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट टू पब्लिश पेपर अकॉर्डिंगली। सो एटलीस्ट हैव अ क्लियर आइडिया अबाउट दिस। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, द फिफ्थ चेकलिस्ट इज नो योर सुपरवाइजर वेल। नाउ अ लॉट ऑफ यू वुड से कि सर सुपरवाइजर तो पहले अलॉट ही नहीं होता, सुपरवाइजर के बारे में कैसे पता कर सकते हैं। सो द इंपॉर्टेंट थिंग इज लेट अस से एट IIT Delhi यू आर गोइंग टू अप्लाई इन द एरिया ऑफ फाइनेंस, गो टू द वेबसाइट ऑफ IIT, लुक फॉर वॉट ऑल आर द फाइनेंस प्रोफेसर और हु ऑल आर द फाइनेंस प्रोफेसर। लेट अस से देर आर 5 प्रोफेसर इन फाइनेंस, रीड देयर प्रोफाइल, उनका करेंट टॉपिक क्या है जिसपे वो रिसर्च कर रहे हैं, वॉट आर देयर स्पेशलाइज्ड एरिया, बिकॉज फाइनेंस में भी अलग अलग डोमेन्स है। सो इफ यू नो दैट वॉट इज देयर स्पेसिफिक एरिया, इट विल बी वेरी इजियर फॉर यू टू कनेक्ट विद देम वंस यू ज्वाइन PhD। ऑल्सो अगर पहले आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, बिकॉज सम ऑफ द इंस्टीट्यूट डू गिव एन अपॉर्चुनिटी कि अगर आप इंस्टीट्यूट विजिट करना चाहें तो आप पहले विजिट कर सकते हैं बिफोर टेकिंग एन एडमिशन एंड यू कैन स्पीक टू द प्रोफेसर एक्चुअली। सो दिस वुड एटलीस्ट गिव यू एन आइडिया अबाउट द लेवल ऑफ कंफर्ट यू हैव, ऑल्सो दैट वेदर वॉट इज देयर एक्सपेक्टेशन फ्रॉम अ स्कॉलर एंड वॉट इज योर एक्सपेक्टेशन विज विथ योर सुपरवाइजर। सो अ ब्रीफ कॉन्वर्सेशन, अ ब्रीफ रीडिंग अबाउट द प्रोफाइल, अबाउट द एरिया वुड बी वेरी हेल्पफुल टू यू, trust me on that. So these are the 5 checklists that every student who has qualified UGC NET and is planning to apply for PhD should keep in mind. You might not thank me right now, but once you have done this proper checklist and you after doing this checklist you enroll for your PhD, you're surely gonna thank me for this. So that was all for today. अगर आपको लगता है आपको कुछ भी अच्छा आज लगा, आज कुछ भी आपको अच्छा content मिला है, आपको कुछ भी informative लगा है, तो do hit the like button and you think that you're coming here for the very first time, then do subscribe to the channel. Thank you and have a nice day.